सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों बहुत लंबे इंतजार के बाद में Xiaomi ने इंडिया में लॉन्च किया अपना Redmi Note 5 और यहां पर दोस्तों साथ में लेके आ गया है इस Redmi Note 5 Pro को। तो आज दोस्तों इस वीडियो को आगे देखते रहिए। मैं आपसे बात करने वाला हूं इसी फोन के दोस्तों बारे में। यहां पे करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से कैसा है ये फोन और क्या है दोस्तों स्पेसिफिकेशंस। साथ में ये जो फोन है ये मिल जाएगा आप में से किसी एक व्यूअर को। तो ऐसे में वीडियो देख लो भैया, पूरा का पूरा बीच में छुपा है सामान इस गिव अवे का आप सभी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये है बॉक्स Xiaomi Redmi Note 5 Pro का, जो कि दिखने में काफी सेम है Note 5 के बॉक्स की तरह। और यहाँ पे भैया आपको मिलेंगे चार अलग अलग कलर्स इस फोन में, जो कि है गोल्ड, ब्लू, ब्लैक और रोज गोल्ड। ये दोस्तों चार कलर्स अवेलेबल है Note 5 के लिए भी। लेकिन ये एक एग्जैक्ट रिटेल बॉक्स नहीं है, बिकॉज यहाँ पे पीछे कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। लेकिन दोस्तों बस बॉक्स यही होने वाला है, पीछे बस प्रिंटिंग हो जाएगी, जो कॉन्टेंट्स है वो है एग्जैक्ट सेम। तो यहाँ पे अगर करते हैं अनबॉक्स, तो सबसे ऊपर आपको मिलता है ये एक केस, जो कि है एक बेसिक सिलिकॉन केस। इस फोन के लिए दोस्तों Xiaomi ऐड कर रहा है इस साल एक केस अपने बॉक्स में। इसके अलावा दोस्तों आपको नीचे रखा हुआ मिल जाता है यहाँ पे मेन फोन। इसको एक बार हम अगर रखते हैं साइड में, तो नीचे है कुछ बेसिक पेपर वर्क, जहां पे एक है क्विक स्टार्ट गाइड, एक है साथ में कुछ वारंटी इंफॉर्मेशन। साथ में दोस्तों इसके अलावा आपको मिल जाती है एक USB टाइप A टू माइक्रो USB केबल। आई थिंक Xiaomi को इस साल ऐड करना चाहिए था टाइप C केबल, लेकिन मे भी शायद नेक्स्ट ईयर करेंगे। इसके दोस्तों अलावा यहाँ पे नीचे है एक सिम इजेक्टर टूल, जो कि बहुत ही छोटा सा है। और ये एक यार बहुत छोटा सा टूल है, पता नहीं मैं क्यों दिखा रहा हूँ, लेकिन बस छोटा है, डिफरेंट इसे दिखा दिया। यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों जो चार्जर है वो आता है, रेटिंग जो है इसकी है वो है 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर की। तो दोस्तों ये तो बात होगी मेन कंटेंट्स की। अगर आपसे बात करता हूँ मेन फोन की, तो ये है कुछ ऐसा Note 5 Pro। और डिजाइन जो है वो सामने से काफी हद तक सेम दोस्तों है। ये है साथ में Note 5 और ये है Note 5 Pro। स्क्रीन साइज एग्जैक्ट सेम है, 5.99 इंचेस का वही दोस्तों फुल HD प्लस डिस्प्ले है। लेकिन यहाँ पे पीछे दोस्तों दोनों फोन्स काफी अलग है, जहां पे ये है सिंपल Note 5 और ये है इधर Note 5 Pro। तो आप देखते हैं क्लियरली डुअल कैमरा है, हालांकि वो कहां से आया है वो देख के थोड़ा सा अजीब लगता है। लेकिन दोस्तों साथ में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और जो डिजाइन है बेसिकली ऐसे फोन्स का मुझे काफी पसंद आता है, क्योंकि ये एकदम ग्रिप करने के लिए काफी अच्छा होता है। एक बार तो करते हैं बूट और बाकी देखते हैं कि भैया क्या है फिजिकल ओवरव्यू इस फोन का। तो ऑन करते हैं, मी आ गया, पावर्ड बाय एंड्रॉइड। यहाँ पे दोस्तों जो फ्रंट कैमरा इस फोन का वो है 20 मेगापिक्सल का। तो ये एक इंटरेस्टिंग बात है। साथ में आपको मिलता है LED फ्लैश। जो रियर दोस्तों कैमरा सेटअप है, यहाँ पे जो मेन कैमरा है वो है 12 मेगापिक्सल का। इसमें जो पिक्सल साइज है वो है 1.25 माइक्रोन का। जो एपर्चर है वो है f2.2 का। बीच दोस्तों है ड्यूअल LED फ्लैश। और जो सेकेंडरी कैमरा है वो है 5 मेगापिक्सल का। और यहाँ पे दोस्तों जो एपर्चर है वो है f2 का। और जो पिक्सल साइज है वो है 1.12 माइक्रोन का। जो दोस्तों कैमराज हैं वो है दोनों RGB वाले, जहां पे सेकेंडरी कैमरा जो है वो काम में आता है डेप्थ सेंसिंग के लिए। तो ऐसे में आपको पोर्ट्रेट शॉट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे तो आपको मिलता है पावर लॉक अनलॉक बटन, उसके अलावा है वॉल्यूम रॉकर। साइड में अगर आप देखेंगे इस तरफ, तो यहाँ पे ट्रे है, जहां पे आप लगा सकते हैं या तो 2 सिम या फिर एक सिम और एक SD कार्ड। पता नहीं क्या बोल रही है, पता है। एनीवेज यहाँ पे दोस्तों नीचे जो है फोन के माइक्रो USB पोर्ट है। इसके अलावा ये है भैया स्पीकर, इधर है माइक, इधर है 3.5mm वाला ऑडियो जैक। और फोन के ऊपर है आपका IR ब्लास्टर और सेकेंडरी माइक्रोफोन। दोस्तों ये हो गया बेसिक लेआउट। अभी इसको जल्दी से सेटअप करते हैं लाइटनिंग फास्ट तरीके से। ये ना फिंगरप्रिंट के टाइम पे ना मैंने नोटिस किया, रिमेंबर करवाते हैं भैया कि अगर आप भूल गए पिन विन और उसके बाद में अगर कुछ हो गया तो आपको डिलीट ही करना पड़ेगा। अरे मालूम है भाई, हमारा पिन जो है पैटर्न जो है वो इतना आसान होता है कि हम कभी नहीं भूलते हैं। करते हैं ऐड फिंगरप्रिंट। तो यहाँ पे पीछे है ये फिंगरप्रिंट स्कैनर। टैप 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 ऐड। ओके डन। ओके ले जाओ फोन में जल्दी भैया, सब कुछ कर दो ऑन। सब कुछ हो गया, सेटअप कंप्लीट। तो यहाँ पे दोस्तों ये है इसका स्क्रीन। यार मतलब पतले लंबे स्क्रीन ना, ये जो नया एस्पेक्ट रेशियो दोस्तों दिखने में काफी अच्छे लगते हैं। फिर चाहे वो इस फोन की बात हो, चाहे वो ये अपना जो Redmi का Note 5 है ये हो, या फिर इनफैक्ट जो मैं यूज कर रहा हूं दोस्तों मेरा पर्सनल फोन, जो कि है ये गूगल का पिक्सल। तो इसमें भी बेसिकली जहां पे बात होती है ना कोने गोल होने की और स्क्रीन ऐसा पतला लंबा होने की, तो वो काफी इमर्सिव लुक देता है। और ये काफी अच्छा कॉन्सेप्ट है। बाकी एक बार ये ऑन हो जाए दोस्तों, देखते हैं बाकी इस फोन में क्या है भैया। खास बात करेंगे कैमरा वगैरह की। दोस्तों ये हो गया भैया फोन अपना
बूट यहाँ पे जाते हैं, एक बार सेटिंग्स में चेक करते हैं अबाउट फोन। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये अभी फिलहाल चल रहा है नूगट 7.1.1 पे। लेकिन जो खास बात है वो है ये कि यहाँ पे ऑक्टा कोर एक प्रोसेसर है 1.8 गीगाहर्ट्ज दोस्तों। ये जो है ये है स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट स्नैपड्रैगन 636, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। Xiaomi ने भैया बहुत ही अच्छा काम किया है, इस प्रोसेसर दोस्तों लेके आए इस फोन में। यहाँ पे जो प्रोसेसिंग है वो दोस्तों की जाती है ऑक्टा कोर, अलग अलग कोर्स दोस्तों जो है क्रायो वाली, उनके साथ में जो जीपीयू है वो है Adreno का 509 और यहाँ पे ये बनाया गया है 14 नैनोमीटर के ऊपर। साथ दोस्तों जो रैम है इस फोन की वो तो है फिलहाल 4GB, लेकिन यहाँ पे आपको एक 6GB रैम का वेरिएंट भी मिल जाता है। जो स्टोरेज है वो दोनों में होगी सेम बिल्कुल, जो कि है 64GB की, और यहाँ पे उसमें दोस्तों मेरे को अवेलेबल दिख रही है अभी 53.13। तो ये हो गया भैया फोन। एक बार हम कैमरा चेक करते हैं इसका। तो ये हम गए कैमरा में, अलाउ कैमरा में आपको अलग अलग मोड्स मिलते हैं बहुत सारे, और रियर कैमरा के लिए आपको एक ये पोर्ट्रेट मोड भी मिलता है, जहां पे भैया ऑब्वियसली डुअल कैमरा दोस्तों पोर्ट्रेट मोड तो बनता है। और यहाँ पे अगर मैं एक क्विक सैंपल शॉट लेता हूं अपने हाथ के साथ में, तो ये आइडेंटिफाई करेगा क्या? वैसे ह्यूमन सब्जेक्ट्स पे ये बेस्ट काम करता है और विद इन 2.5 मीटर्स प्लेस करने के लिए बोलता है। तो ये इसने बैकग्राउंड को ब्लर किया है, अगर आप देखेंगे तो बैकग्राउंड जो है वो ब्लर है, जो फोकस है वो है मेरे हाथ पे। तो अभी तो ठीक काम करता हुआ लग रहा है, लेकिन ये एग्जैक्टली उसमें कैसे काम करेगा वो हम देखते हैं। लेकिन ऑन पेपर तो कैमरा इंप्रेसिव है। अब दोस्तों फ्रंट कैमरा है वो भी है इसका 20 मेगापिक्सल का। तो ये एक इंटरेस्टिंग बात है, ये मैंने एक फोटो लिया और यहाँ पे इनफैक्ट आपको फ्रंट कैमरा के अंदर भी पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन मिलता है। तो मैं एक बार इसको भी यूज करता हूं। ओके, एज मेरी 47, मजाक कर रहे हो क्या सर? तो ये हो गया भैया पोर्ट्रेट मोड का। तो सेल्फी थोड़ा सा ज्यादा ही ब्यूटीफाई कर दिया है मुझे हालांकि, लेकिन एजेस ऑलमोस्ट ठीक मैं कहूंगा। और ये थी, ये विदाउट पोर्ट्रेट मोड थी। तो यहाँ पे तो डिटेल्स अच्छी हैं मेरी दाढ़ी के, मैं सफेद बाल देख पा रहा हूँ। तो यहाँ पे भैया ये है फोन दोस्तों Redmi Note 5 Pro। आपको मिलते हैं ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन्स, और ग्रिप काफी अच्छी है हाथ में। सब कुछ इस फोन में मेरे को बैलेंस लगता है कंसिडरिंग प्राइस। दोस्तों यहाँ पे अभी ये जो Redmi Note 5 Pro है यार, ये मुझे लगता है कि काफी एक इंटरेस्टिंग डिवाइस दोस्तों है यहाँ पे, क्योंकि आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 636। आपको मिलता है दोस्तों 6GB रैम तक के अलग अलग ऑप्शंस, ड्यूअल रियर कैमरा, और ये बेसिकली कंप्लीट पैकेज दोस्तों लिखता है एटलीस्ट ऑन पेपर। अभी हम देखते हैं कि ये दोस्तों कितना हिट होता है, कितना होता है पॉपुलर। लेकिन यहाँ पे जो प्राइसिंग का डिफरेंस है वो मुझे थोड़ा सा ज्यादा लगता है, बिकॉज यहाँ पे आपको सिर्फ 2GB की रैम एक्स्ट्रा मिलती है। तो ये अगर थोड़ा सा कम होती 16999 से तो शायद दोस्तों और बेहतर होता। इसके अलावा बाकी आप दोस्तों मुझे बताओ कि आपको ये फोन कैसा पसंद आया। जहां तक बात है इस फोन के गिव अवे की, तो ये भैया आप जीत सकते हैं अगर आप करते हैं इस वीडियो को लाइक, अगर दोस्तों आप करते हैं इसको शेयर। उसके बाद में आप मुझे एक नीचे कमेंट करके बता दीजिए इसी वीडियो में कि भैया आपको इस फोन के अंदर क्या पसंद आया, क्या नहीं आया, वगैरह वगैरह। और यहां पर दोस्तों मैं पिक करने वाला हूं विनर 28 फरवरी को, जहां पे अगर आपका नाम आ गया आप जीत जाएंगे इसी फोन को। और साथ में अगर आप करते हैं चैनल को सब्सक्राइब तो आ जाएगा और मजा, थोड़ा सा आपको, थोड़ा सा मुझे, और आने वाली आप ऐसी वीडियोस और भी इंटरेस्टिंग तरीके से देख पाएंगे। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको थोड़ा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक भी दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।